हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले बोया BY M1 जो कि एक लेवलियर माइक्रोफोन है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो बिना कुछ देरी किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पर बोया नाम लिखा है और यहाँ पे एक ध्यान दीजिएगा, जब भी आप ये बोया माइक परचेस करोगे तो यहाँ पर एक ट्रेडमार्क होता है, उनका एक बारकोड है। अगर ये उसके ऊपर नहीं है तो समझ लीजिए वो फेक है, ओरिजिनल प्रोडक्ट नहीं है। तो आप ये ट्रेडमार्क देखिए, ये बोया माइक परचेस कीजिए। वैसे भी मैं आपको इसकी लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी। और सबसे मेन बात जो इस माइक्रोफोन की, ये काफ़ी बड़ा माइक्रोफोन है, ऐसे मैंने सुना है। इसकी वायर भी काफ़ी बड़ी, दम काफ़ी ज़्यादा दूर तक है, लगभग 20 फीट तक है। तो मैंने उसको सुना है, तो उसी वजह से मैंने ये परचेस किया है। तो लेट्स अनबॉक्स करते हैं इसे। पैकिंग तो उन्होंने काफ़ी अच्छी दी है। और यहाँ पर बॉक्स के अंदर एक मैनुअल दिया है, नोटिस कह रहे फॉर कैमरा फॉर स्मार्टफोन। ओके, उसके बाद में बस कुछ भी नहीं है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो, इसके अंदर जैसे इसे ओपन करते हैं तो ये है बोया का माइक्रोफोन। जैसे कि देख पा रहे हो आप, केबल काफ़ी बड़ी है इसकी, और ये 3.2 mm हेडफोन जैक है। एक आप इसको मोबाइल फ़ोन को भी आप कनेक्ट कर सकते हो। और एक इसका फंक्शन है, आप एक कीज़ दिए कैमरा के लिए और एक स्मार्टफोन के लिए। अगर आप कैमरे के लिए यूज़ करना चाहते हो तो आप इसे अप कीजिए, और फ़ोन के लिए यूज़ करना चाहते हो आप इसे डाउन कीजिए। ओके, जैसे कि अभी यहाँ से खुलता भी है। इसके अंदर ये बैटरी, तो हमें बैटरी दी गई है, नहीं चेक करते इसके अंदर। ओके, हमें बैटरी भी दी गई है, देख पा रहे हो। इस बैटरी को हम लगा देते हैं यहाँ पर। बैटरी हो गई सेट, और आवाज़ से लग रहा है कि ये पूरा मेटल है। जी हाँ, ये मेटल ही है। उसके बाद में प्रोवाइड किया गया है क्लिप्स है, एक क्लिप, एडेप्टर, जैसे कि आप एम्पलीफायर को इंपोर्ट कर सकते हो। इसकी साइड में एक पॉप फिल्टर है जो वॉइस रिडक्शन करता है। पॉप फिल्टर हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये लग चुका है, और ये है इसका स्टैक। काफ़ी अच्छा है। तो इसे तो हमने अनबॉक्स कर दिया। अभी आप जो वॉइस जो सुन रहे हो वो इसी माइक से आप सुन रहे हो, जो कि मैंने कनेक्ट किया अपने DSLR से। जैसे कि अभी अब सैम्पल साउंड में बोल देता हूँ। अभी क्या कहूँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो नीचे लाइक का बटन है, उसके ऊपर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो सुन लिया आपने इसका सैम्पल ऑडियो। ये माइक्रोफोन जब आपके फ़ोन को भी कनेक्ट कर सकते हो, वहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देते हैं कि फ़ोन के लिए कनेक्ट करना है या DSLR के लिए कनेक्ट करना है। और ये माइक जो है, पहले इसको मैं सेट कर देता हूँ, पिक कर देता हूँ यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर सेट कर दिया एक माइक। और ये जो माइक जो मैंने परचेस किया था, अमेजोन से परचेस किया था। इसकी जो प्राइस थी 1800 थी, लेकिन बीच में डिस्काउंट चल रहा था, तो मैंने इस माइक को परचेस किया है 1020 रुपीज़ में। तो उसकी लिंक जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप वो जो माइक परचेस कर सकते हो। और आपको ये वीडियो पसंद आता है तो नीचे एक लाइक का बटन, उसके ऊपर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय।